पेशेंट है, उसे स्नोरिंग प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले हम इसका बीपी नापेंगे, देन एक पाइप लेंगे, देन मशीन जो कि बताएगी इनका बीपी लेवल कितना है। तो ये हमारी मशीन बीपी बता रही है 137। देन आफ्टर एंटीसेप्टिक डालेंगे। एंटीसेप्टिक हम लोग ज़्यादातर इसलिए डालते हैं ताकि कोई इन्फेक्शन स्प्रेड आउट ना हो सके। देन कॉटन की हेल्प से उसे स्प्रेड आउट कर लेंगे। देन आफ्टर हम इंजेक्शन लगाएंगे।